This video is brought to you by English County, Mobile Master, Mohammedi Furniture, Frespresso Coffee Shop, Newson Fabrics Clothes Store, Build On Constructions, and by Asian Mall. हेलो एवरीबॉडी, दिस ताहिर अब्बास और आप सब देख रहे हैं गोहाश। फिलहाल हम कार्निवल गेम्स में हैं। कार्निवल गेम्स हमेशा कुछ ना कुछ नया लाता है, तो इस बार यहाँ पर KTM ऑरेंज डे सेलिब्रेशन हुआ। KTM ऑरेंज डे रेसिंग यहाँ पर हुई। तो मेरे साथ फिलहाल वक्त दे रहे हैं RC 200 के विनर, जिसका नाम है माया डॉलर। बड़ा इंटरेस्टिंग नाम आपने रखा है, माया डॉलर। ये डॉलर का रेट तो काफ़ी बढ़ चुका है एज वी नो, और आप आज रेस भी जीत चुके हैं, तो उसका श्रेय किसे देना चाह रहे हो, क्रेडिट किसे देना चाह रहे हैं? हाँ, उसको क्रेडिट फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा भी रेट जल्दी बढ़ने वाला है अब। अच्छा, इसका क्रेडिट मेरे सब फ्रेंड्स लोग को जाएगा। अच्छा, मम्मी पापा को। और बहुत अच्छा लगा। उसके बाद पब्लिक ने भी बहुत सपोर्ट किया। उसके बाद हमारे टीम ने भी हमें सबसे बड़ा सपोर्ट किया, और इतना बड़ा सरप्राइज़ है कि आज हम 5 ट्रॉफी लेके जा रहे हैं यहाँ से। ड्यूक 250 सेकंड प्राइस। चलो कांग्रेचुलेशन। आपको कौन से प्राइस में है ब्रदर? ड्यूक 200 में थर्ड प्लेस में। थर्ड प्लेस पे है, कोई बात नहीं। वंडरफुल वंडरफुल। ब्रदर आप कौन सी पोजीशन पे है? RC 200 सेकंड प्लेसमेंट सर। क्या बेस्ट किया आपने आज? 390 ड्यूक कैटेगरी में जीत के आया हूँ, फर्स्ट प्राइज। I was in 200 Duke category and I came first. Yeah. पोजीशन में आप? सेकंड पोजीशन ड्यूक 200। D200। ब्रदर आप? RC 200 RC 200 पोजीशन थर्ड पोजीशन। ड्यूक 250 में थर्ड प्लेस आया मैं। अच्छा, मुझे तो बहुत हैप्पी हो रहा, बहुत अच्छा, रियली गुड, कांग्रेचुलेशन। मेरे साथ फिलहाल मोहम्मद नासिरुद्दीन हैं, जो कि ओनर हैं कार्निवल गेम्स के। नासिर साहब, हमेशा कुछ ना कुछ नया होता है, पब्लिक काफ़ी इन्जॉय करी, और ये वेन्यू एक ऐसी है जो रेसिंग को काफ़ी सारा सपोर्ट करती है। तो क्या वजह थी इस बार KTM हर बार यहीं करता है इवेंट? क्योंकि गुलबर्गा में कोई और रेसिंग ट्रैक नहीं है। मतलब हमारा ये एक ही रेसिंग ट्रैक है, और मतलब यहाँ का एम्बियंस बैठने करने के लिए। तो हमारा बनाने का मकसद भी है कि मतलब यहाँ पे पार्टीज़ को या इवेंट्स को
प्रमोट करें, मतलब गुलबर्गा में पार्टीज़ या इवेंट्स करने के लिए कोई प्रॉपर जगह नहीं है। एग्जैक्टली, यानी कि अगर आप ये कह रहे हैं कि रेसिंग के अलावा भी कुछ कल्चरल इवेंट्स हैं या कुछ पार्टीज़ वगैरह है तो यहाँ पर कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि बर्थडे पार्टीज कुछ दिन पहले KBN का ये हुआ था यहाँ पे, फ्रेशर्स हुआ था। फ्रेशर्स पार्टी हुई थी और उधर वहाँ पे मतलब कैंटीन एरिया बनाया हुआ है। अच्छा, मतलब बैठने के लिए बर्थडे पार्टीज़ या एनिवर्सरीज कुछ भी, अच्छा, उसके लिए हमारे पास गेम्स वो ये पर आवर के हिसाब से या मतलब कंप्लीट वेन्यू बुक कर सकते हैं। कार्निवल गेम्स में एक्जैक्टली फिलहाल कौन से गेम्स अवेलेबल हैं नासिर साहब? अभी हमारे पास टोटली 5 गेम्स अवेलेबल है। एक तो ये गो कार्टिंग है आपका जी, पेंट बॉल है, बंजी ट्रैम्पोलिन है, अच्छा, और बुल राइड है, अच्छा, और ATV है। अगर आप गो कार्टिंग के अंदर इंटरेस्ट रखते हैं या बहुत सारे गेम्स में इंटरेस्ट रखते हैं या कोई इवेंट अगर आप ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं तो कार्निवल गेम्स इज़ वंडरफुल वेन्यू बिकॉज एम्बियंस काफ़ी क्लियर है कि यहाँ पे कैंटीन भी है और दूर सिटी से थोड़ा दूर है, शाहबाद रोड कैनबरी स्कूल के बिल्कुल आगे लेफ्ट हैंड साइड पे ये वेन्यू है। आई एम लविंग इट। KTM इतनी दूर से आके इतना बड़ा इवेंट यहाँ पर करता है हमेशा की तरह, तो आप भी यहाँ पर आइए, इवेंट करते रहिए और कार्निवल गेम को सपोर्ट करते रहिए और गोहाश देखते रहिए। तो मेरे साथ यहाँ पर जो एक इवेंट देखने के लिए यहाँ पर आए हैं, ब्रदर आपका नाम? Zishan साहब, कैसा लगा आपको यहाँ पर आके इवेंट देखने में? हाउ डू फेल्ट? I felt very good and I was actually shocked by looking at this ambience and as well this racing. KTM is coming to Gulbarga. I was like a bit surprised here. Then I was so interested to watch up to 3 hours sitting at this point and just watching, and it was quite very interesting. Experience about Carnival, you felt good? I was really shocked by looking at this place and I was really liked about the ambience and the racing track. That is very good going Gulbarga. Yeah. KTM जो रेसिंग के लिए काफ़ी जाना जाता है और उन्हें इस तरह के ट्रैक मिलने पर सोने पे सुहागा हो गया है। तो आप भी गोहाश को सब्सक्राइब करते रहिए और हमारी भी हिम्मत अफजाई बढ़ाते रहिए और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन करिए 9113542278। This video is brought to you by English County, Mobile Master, Mohammedi Furniture, Frespresso Coffee Shop, News and Fabrics Clothes Store, Bill on Constructions, and by Asian Mall.